तो आज सर्विस करानी है इसकी। तो आ गया सर्विस सेंटर पर। दोस्तों वेलकम बैक टू माय चैनल। बाइक सर्विस पे आ गई है, बाइक की सर्विस करानी है आज। तो मैं अभी जा रहा हूँ बाइक लेने। तो मैं आ गया हूँ बाइक मेरी। बाइक का कुछ ऐसा हाल है। तो हमारी बाइक चल चुकी है 19,478। तो आज सर्विस करानी है इसकी। तो अभी आ गया हूँ सर्विस सेंटर पे। बाइक लग गई नंबर पे। बाइक अभी ट्रायल लेने है भाई। तो बाइक की सर्विस हो गई है, हो गई है वॉशिंग पे, फिर होगी कोटिंग। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। तो मैं घर आ गया सर्विस करा के, मैं नहा लिया। तो सर्विस कराने के बाद बाइक कुछ ऐसी दिख रही है।